نحمده ونصلي إلى رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك مشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقم الحوت وهو مليم. يك قرآن میں آیا تھا کہ جب یونس علیہ السلام جو ہیں وہ اپنی قوم سے بھاگ گئے اور کشتی میں سوار ہو گئے تو پھر وہ طوفان آیا اور پھر ان لوگ نے لاٹری کی کہ کون ہے ہم میں سے جو کہ جس کے اوپر یہ عطاب ہے اللہ تعالیٰ کا. تین بار لاٹری, تینوں بار یونس علیہ السلام ہی کا نام نکلا. پھر ان کو سمندر میں ڈال دیا گیا. انہوں نے بھی کہا کہ میں ہی ہوں مجرم اللہ کا. تو لاٹری کی کانسیپٹ ہے یہاں پہ, پرابیبلٹی بیسک. تو اب سوال یہ ہے کہ پرابیبلٹی کس چیز کو کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں فاؤنڈیشنز آف پرابیبلٹی. اب انٹرسٹنگ بات ہے, وہ یہ ہے کہ چار پانچ ڈیفینیشنز ہیں ویسٹ میں اینڈ دے آر آل رانگ. اور بہت ہی یعنی ایلیمنٹری وجہ سے رانگ ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حیرت کی بات یہ ہے کہ جب انہوں نے خدا سے انکار کیا تو انہوں نے غیب سے انکار کیا. جب غیب سے انکار کیا تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ چھپی ہوئی ہیں. ایسے پرابیبلٹی ہے, پرابیبلٹی از اے سچویشن ان وچ سم تھنگ ہیپنس بٹ سم تھنگ ایلس کوڈ ہیو ہیپنڈ. تو جو دوسری چیز جو ہو سکتی تھی وہ انابزرویبل ہے. تو جب انابزرویبل ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ غیب ہے اور اس سے بھی ہمیں انکار ہے. تو اب پرابیبلٹی سمجھنے سے قاصر ہو گئے. چنانچہ ابھی تک کسی بھی کتاب میں آپ کو صحیح ڈیفینیشن پرابیبلٹی کا نہیں ملے گا. تو یہ بات, بنیادی بات جو ہے غیب سے انکار سے جو پرابلم پیدا ہوا ہے وہ بہت گہرے فلاز ہیں ویسٹرن نالج میں. اینڈ یہ بات اٹ سیمز ویری سرپرائزنگ کہ ہاؤ کین اٹ بی کہ ان لوگ نے اتنی ساری چیزیں ایجاد کر لیں, اتنے عقل مند ہیں تو اتنی بنیادی غلطی کیسے کر سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ سم پیپل آر, یعنی یہ ابو جہل جو ہے وہ اپنے زمانے میں ابو الحکم کہلاتا تھا, دا فادر آف وزڈم. تو وہ دنیاوی معاملات میں بہت عقل مند مانا جاتا تھا اور دین کے معاملے میں جہالت کا باپ مانا جاتا ہے. تو اسی طرح سے ہوتا ہے کہ بعض میدان میں جو دجال کی ڈسکرپشن آیا ہے کہ ایک آنکھ اس کی بڑی تیز ہوگی اور ایک آنکھ اندھا ہوگا, اسی طرح سے مٹیریلز کے معاملے میں ویسٹرن نالج جو ہے وہ بہت شارپ ہے اور ڈیپ ہے, اور جہاں تک جو غیب کا معاملہ ہے اور جو چھپی ہوئی چیزیں اس میں بالکل ہی پیدل ہے. تو بریفلی دی اسٹوری آف ہاؤ ویسٹ ریجیکٹڈ ریلیجن از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ دا اسٹوری وچ از ٹولڈ اباؤٹ دس از کہ ان لوگوں نے جہالت اور توہم پرستی اور یہ سب چیزوں کو چھوڑا اور عقل اور سائنس اور انسانی ہمدردی کی قدروں کو اپنایا, تب ان کی ترقی ہوئی. تو یہ حقیقت نہیں ہے اس واقعے کی جو ہوا, بلکہ دین سے انہوں نے انکار اس لیے کیا کہ ان کے جو دیندار لوگ تھے انہوں نے بہت سارے گڑبڑ غلط کام کیے. اوپر سے
दीन का भी उन्होंने जो तसव्वुर पेश किया वो ये रहबानियत का था कि दुनिया छोड़ दो और शादियां छोड़ दो और दौलत छोड़ दो, और तो ये असल दीन है। और अगर वो उसको करके दिखा देते तो फिर भी लोग कहते कि चलो ठीक है, अल्लाह ताला ने ये कुरान की रहबानियत उन्होंने अपने ऊपर फ़र्ज़ की, हमने उनसे नहीं कहा था, और फिर उसको उसकी शरायत को पूरा भी नहीं किया। तो जब उन्होंने ऐसा किया लीडर्स ने, तो अवाम ने कहा कि ये दीन तो गलत है, यानी जो कहा जाता है इसके बारे में वो खैर हर आदमी उसको एडमायर करता है कि हाँ दुनिया छोड़ दो, हमारे दीन में नहीं है, मगर कहते हैं कि हाँ चलो ठीक है, ये बड़ी बात है, कोई करके तो दिखाए, अगर कोई करके दिखाते तो फिर भी दीन की इज्जत कायम रखती। मगर उन्होंने कहा कि दीन ये है और कोई इसको कर नहीं सकता, सबसे बड़े बले, तो उन्होंने कहा कि दीन ही बेकार चीज़ है, ये ऐसे ही मुनाफ़क़त का नाम है। तो इसकी वजह से उन्होंने दीन को से इनकार किया, इस वजह से नहीं कि अकल आ गई उनको। तो मगर दीन से इनकार के बहुत ज़बरदस्त असरात हुए जो अभी तक बाकी हैं, और असरात ये हुए कि उन्होंने कहा कि देखो ये एक ऐसी चीज़ थी जिसको सब लोग ईमान इस पे था, 100% अवाम जो है वो कहती थी कि हाँ ईसाइयत सही है और सवाई इल्ला इक्का दुक्का। तो उन्होंने कहा कि देखो आसानी से, यानी हम लोग सब धोखा खा सकते हैं, और इसके मानी कि हमें किसी गैब पे भरोसा नहीं करना चाहिए, तो हमें सिर्फ वो चीज़ जिसको हम गिन सकते हैं, जिसको हम छू सकते हैं, इस पे हम एतबार करेंगे। अब ऐसे कि वो दूध का जला जो छाछ से भी घबराता है ना, उन्होंने कहा कि अब से हम किसी चीज़ पे, अब हमने इतना बड़ा धोखा खाया है अल्लाह ताला से, दीन से, दीनदारों से, तो अब हम किसी चीज़ पे एतबार नहीं करेंगे जो हमें नज़र नहीं आती, जिसको हम गिन नहीं सकते और जिसको हम छू नहीं सकते, सॉलिड चीज़ सिर्फ उसी पे हम एतबार करेंगे। तो ये हुई वजह कि उन्होंने कहा कि बस फैक्ट्स एंड लॉजिक दिस इज़ एवरीथिंग, इसके अलावा कोई चीज़ ही नहीं है। तो ये एक गलत फहमी थी जिसकी वजह से सारे इल्म के रास्ते उनके मसदूद हो गए, जिसमें से यानी बहुत सारे असरात बहुत सारी फील्ड्स पे हुए जो कि अभी भी बाकी हैं, जिसकी वजह से हम लोगों के लिए बहुत बड़ा काम पड़ा हुआ है, सारा मैदान खाली है। यानी जो सारे के सारे सोशल साइंसेज हैं उनको जो उन्होंने कहा है वो सब जहालत की बातें हैं, और उसके खिलाफ जो अकल की बातें हैं वो मैदान में लेके आना आज मुसलमानों का काम है। तो इसमें मैं ये प्रोबेबिलिटी की बातें आप लोगों को बतला रहा हूँ कि जो जो कुछ भी है, जितनी भी किताबें हैं जो अभी हार्वर्ड में पढ़ाई जा रही है, सब बेकार हैं, गलत बातें उसमें लिखी हुई हैं। तो जहाँ हमारी कुरान शुरू होती है कि ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह हुदल मुत्तकीन अल्लज़ीन युमिनून बिलग़ैब व युक़ीमून अस्सलात मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून, तो यानी मुत्तकीन वो हैं जो कि ईमान लाते हैं गैब पर जो नज़र नहीं आता। इसके बिल्कुल ऑपोजिट उन्होंने कहा कि हम लोग सारे गैब से इनकार करते हैं, कोई भी अनऑब्जर्वेबल जो है उसका हमारे साइंस से कोई वास्ता नहीं, और वो हम किसी अपनी थ्योरी में नहीं लाएंगे। तो अब मसला पैदा हुआ कि अब हमने कॉइन फ्लिप की, तो हम कहना चाहते हैं कि फ्लिप ऑफ कॉइन में हेड्स आ गया एंड 50% प्रॉबिलिटी। अब इसका क्या मतलब है इस जुमले का? अब इसका एक नेचुरल इंटुएटिव मतलब है, जैसे वो लॉट्स जो ड्रॉ किए गए जो यूनुस अलैहिस्सलाम के, तो एवरीबडी अंडरस्टूड के चांस है कोई हम में से कोई भी एक सेलेक्ट हो सकता है, दिस इज द स्टैंडर्ड अंडरस्टैंडिंग। तो अब वो कह रहे हैं कि यानी अब इस जुमले का क्या मतलब है कि हम में से कोई भी एक सेलेक्ट हो सकता है, इसके मानी कि सेलेक्ट हुए यूनुस अलैहिस्सलाम मगर कोई और भी हो सकता था। अब ये बात ऑब्जर्वेबल नहीं है, क्योंकि हम टाइम में वापस जाके फिर से एक्सपेरिमेंट करें और फिर से देखें कोई और सेलेक्ट हुआ तब तो हो जाएगा, वरना वो तो जो हो गया वो हो गया, क्या पता हमें कि कोई और हो सकता था कि नहीं हो सकता था, ये ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है। बहरहाल हमें पता है कि ऐसा है, मगर ये भी गैब में है। तो चूंकि उन्होंने गैब से इनकार किया, तो उन्होंने इस बात से भी इनकार किया कि ये प्रोबेबिलिटी का डेफिनेशन सही है। उन्होंने कहा, बल्कि दिस इज़ पार्ट ऑफ लॉजिकल पॉजिटिविज्म, कि एक जुमले का वही मतलब है जो ऑब्जर्व किया जा सकता है, अगर ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता इसका कोई मतलब नहीं है। चुनांचे मोरालिटी को भी उन्होंने कह दिया कि इसका कोई ऑब्जर्वेबल इम्प्लीकेशन नहीं है, इसलिए इसको कचरे में डाल दो। तो अब प्रोबेबिलिटी तो बहरहाल है और
वैलिड और वैल्यूबल कॉन्सेप्ट है, तो इन्होंने कहा कि अच्छा ऑब्जर्वेबल तो नहीं नज़र आती, तो इसका दूसरा तरीका ये लेते हैं कि हम फ्रीक्वेंसी थ्योरी। अब फ्रीक्वेंसी थ्योरी बहुत ही अजीब थ्योरी है, मगर दिस इज़ द मोस्ट कॉमन। 90% किताबें में आपको फ्रीक्वेंसी थ्योरी डेफिनेशन मिलेगा। क्या है फ्रीक्वेंसी थ्योरी? के अच्छा, प्रॉबिलिटी ऑफ कॉइन्स इज हेड्स इफ इज 50%। इसका क्या मतलब है? तो मतलब है कि अगर आप उसके इन्फिनिट नंबर ऑफ ट्रायल्स करेंगे तो हाफ ऑफ देम विल बी हेड्स एंड हाफ विल बी टेल, यानी कि लिमिटिंग फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑब्जर्वेशंस। द नंबर ऑफ हेड्स यू सी डिवाइडेड बाय द टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स विल कन्वर्ज टू 50%। अब चूंकि वो रैंडम है, इसलिए किसी एक पॉइंट पे कभी भी 50 होती नहीं है, यानी उसे थोड़ा सा कम होगी, थोड़ा ज़्यादा होगी। और जो लॉ ऑफ लार्ज नंबर्स है, बहुत अहम, वो ये कहती है कि इसका डिफरेंस जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है और जो ट्रू प्रोबेबिलिटी है, वो कम होता चला जाएगा। तो जैसे जैसे आप इन्फिनिटी की तरफ जाएंगे, वैसे वैसे डिफरेंस बिटवीन ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, तो यानी अप्रॉक्सीमेटली जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी होगी वो प्रॉबिलिटी के बराबर होगी अगर ट्रायल्स लार्ज हैं। मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि हम प्रॉबिलिटी आखिर डिफाइन कैसे करें? तो इस फ्रीक्वेंसी थ्योरी में बेशुमार मसले हैं कि एक जो लिमिट है वो तो ऑब्जर्वेबल नहीं है। अगर हम वहीं फंस गए कि इन्फिनिट नंबर ऑफ ट्रायल्स तो हम कर नहीं सकते, सिर्फ फाइनाइट कर सकते हैं। तो अगर फर्ज करो कि हम 1000 करेंगे या 1,000,000 करेंगे, तो अब इसका कोई गारंटी नहीं है कि वो जो नंबर हर बार जब हम करेंगे तो नया नंबर आएगा। पहले 1000 किया, उसमें कोई और 52% आ जाएगा, दूसरी बार करेंगे 49% आ जाएगा। कैसे हम पता चलाएं कि कौन सी वाली प्रॉबिलिटी है, या प्रॉबिलिटी है भी कि नहीं है? और तो दो बातें हैं, या तो हम कहें कि एक हाइपोथेटिकल ट्रायल है जिसको हम मेंटली इमेजिन कर रहे हैं, तो फिर ये वही अनऑब्जर्वेबल हो गया। तो फिर हम मेंटली इमेजिन करें तो हम इन्फिनिट ट्रायल्स भी इमेजिन कर सकते हैं, और मगर फिर हमें कोई वो भी इमेजिन कर सकते हैं कि दूसरी हो सकती थी, तो इसलिए इससे कोई मसला नहीं हल हुआ ऑब्जर्वेबिलिटी का। दूसरा जो है पॉसिबल प्रैक्टिकल, कि चलो हम इन्फिनिट ट्रायल नहीं करेंगे, हम 1000 कर लेंगे। तो अब इशू ये है कि दो तीन मसले पैदा होते हैं इसमें। एक तो यह है कि हाउ डू वी नो कि प्रोबेबिलिटी इज द सेम फ्रॉम ट्रायल टू ट्रायल, यानी जब हम हेड फ्लिप करते हैं तो वो कॉइन को मैं एक तरह से रखता हूँ, कुछ ताकत से उसको स्पिन करता हूँ। अब ये कंडीशंस जो हैं वो कैसे हम इंश्योर करें कि सेम हैं, ताकि वो प्रोबेबिलिटी सेम रहे? अगर हम एग्जैक्टली सेम मैच करेंगे तो फिर एग्जैक्टली सेम आउटकम आएगी, अगर हम उसमें थोड़ा सा फ़र्क करेंगे तो कितना फ़र्क करें कि वो, ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये अनआंसरेबल हैं। इसके बाद ये चलो किसी तरह से कर लिया कि प्रॉबिलिटी सेम रही, तो अब 1000 ट्रायल्स में हम कहेंगे कि अच्छा जो रिजल्ट है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू प्रॉबिलिटी होगी, मगर वो अप्रॉक्सीमेशन किस लेवल ऑफ एक्यूरेसी का है? तो अब उसको अगर हम यानी प्रॉबिलिटी थ्योरी स्टडी करते हैं, जैसे कि हम करेंगे, तो पता चलता है कि विद 95% प्रॉबिबिलिटी इट विल बी विद इन 2 स्टैंडर्ड एरर्स, जो कि कम ही है, स्क्वायर रूट ऑफ 1000 के करीब है, प्लस और माइनस 1%। तो वो नंबर विद 95% प्रॉबिलिटी विद बी क्लोज। और अब प्रॉब्लम यह है कि ये जो क्लोजनेस है ये सिर्फ प्रॉबिबिलिस्टिक है, हम 100% सर्टनिटी के साथ नहीं कह सकते हैं कि कितना क्लोज होगा। तो मगर हम लोग यहाँ पे वी आर ट्राइंग टू डिफाइन प्रॉबिबिलिटी, मगर लेवल ऑफ अप्रॉक्सीमेशन भी प्रॉबिबिलिटी ही के जरिए से बतलाया जा सकता है। तो अब ये सर्कुलर डेफिनेशन हो गया, क्योंकि प्रॉबिलिटी को डिफाइन करने के वक्त हम प्रॉबिलिटी नहीं इस्तेमाल कर सकते, तो ये भी एक अनसॉल्वेबल प्रॉब्लम है किसी तरह से, यानी हम उस अप्रॉक्सीमेशन को भी नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो बेसिकली फ्रीक्वेंसी थ्योरी डज नॉट डिफाइन प्रॉबिबिलिटी एट ऑल, क्योंकि जो असल चीज़ है वो ये है कि पहले ट्रायल में क्या हुआ। अब जो इंटरेस्टिंग, यानी हम ये डिफाइन करना चाह रहे हैं कि जब मैं कॉइन फ्लिप करता हूँ तो इस ट्रायल में प्रॉबिबिलिटी क्या है। तो अब जो फ्रीक्वेंसी थ्योरी वो इन्फिनिट सीक्वेंस की जो बात करती है, तो उसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप पहले कितने भी ट्रायल्स ले लें और उनको जो भी मर्जी आ गई,
फर्ज करें कि आपके पास एक अच्छा इन्फिनिट सीक्वेंस है, उससे पहले आप 1000 ट्रायल्स ऑफ हेड्स डाल दें प्योर, इससे कोई असर नहीं होगा उसकी एसिम्प्टोटिक प्रॉपर्टीज पे। वो प्रोपोर्शन ऑफ हेड्स भी सेम रहेगा एसिम्प्टोटिकली, और सारी प्रॉपर्टीज जो हैं वो सब इन्फिनिटी में सब सेम रहेंगी एग्जैक्टली। इसलिए जो पहली ट्रायल में हुआ जो भी हो, हेड्स आए टेल्स आए, रैंडम हो नॉन रैंडम हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बल्कि पहले 1000 ट्रायल्स में, बल्कि पहले 50,000 ट्रायल्स में क्या होता है, बल्कि पहले मिलियन ट्रायल्स में क्या होता है, इट मेक्स नो डिफरेंस क्योंकि इट्स एन एसिम्प्टोटिक प्रॉपर्टी। तो पहले फाइनाइट सेगमेंट में कुछ भी हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसके मानी ये है कि इन प्रैक्टिस फ्रीक्वेंसी थ्योरी गिव्स अस नो गाइडेंस अबाउट व्हाट इज हैपनिंग इन एनी फाइनाइट नंबर ऑफ ट्रायल्स, तो इट्स यूजलेस। फिर देर आर नो इवेंट्स विच कैन बी रिपीटेड इन्फिनिटली ऑफन, है ही नहीं कोई ऐसे। और फिर ज्यादातर इवेंट्स तो ऐसे होते हैं जिनकी हम प्रॉबिलिटी, जैसे प्रॉबिलिटी ऑफ अर्थक्वेक कैलकुलेट कर रहे हैं, तो अब इसको तो एक बार भी नहीं रिपीट किया जा सकता है, तो अब इसकी प्रॉबिलिटी कैसे पता चलाई जाए। एक और थ्योरी है जिसको कहते हैं प्रोपेंसिटी थ्योरी, फिर लॉजिकल थ्योरीज हैं, फिर ऑब्जेक्टिविस्ट थ्योरीज हैं, बहुत सारी थ्योरीज हैं, मगर नन ऑफ देम वर्क, सब में सीरियस प्रॉब्लम्स हैं। तो अब मगर जो दूसरी थ्योरी है, जो बेसिकली इस वक्त दो मेजर थ्योरीज हैं, 90% फ्रीक्वेंसी है, उसके बाद 9% जो है वो बेजियन थ्योरी है, और फिर 1% बाकी सब है, यानी जो तो बेजियन थ्योरी जो है वो दूसरा तरीका है जो कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो फ्रीक्वेंसी से राइज करते हैं वो उसको ओवरकम करता है। और वो कहता है कि प्रॉबिलिटी इज अ बिलीफ अबाउट वॉट माइट हैपन। तो अब जब मैं कॉइन फ्लिप कर रहा हूँ तो प्रॉपर्टी जो प्रॉबिलिटी है वो कॉइन में नहीं है, वो मेरे दिमाग में है, मुझे पता नहीं है कि क्या होने वाला है, क्या वो हेड जाएगा या टेल जाएगा। तो अब मसला ये है कि अब इसमें जो एक स्टैंडर्ड एग्जांपल दिया जाता है कि कॉइन फ्लिप्स में तो हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव प्रॉबिलिटी है 50-50 क्योंकि सिमेट्री से फिजिकल, और उसमें सब्जेक्टिव भी हो सकती है, मगर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जैसे अर्थक्वेक का तذکرہ किया मैंने, जैसे जो कॉमन एग्जाम्पल है वो हॉर्स रेस है। अब हॉर्स रेस में घोड़े हैं, अब कौन जीतेगा इसकी क्या प्रॉबिलिटी है, इसका कोई ऑब्जेक्टिव एवेल्युएशन नहीं हो सकता, मगर हमें ख्याल ये ज़रूर है कि प्रॉबिलिटीज होंगी इसमें, मगर वो क्या हैं, इसमें कोई फ्रीक्वेंसी भी नहीं, उसको बार बार रेस भी नहीं रन कर सकते, अगर हर बार जब रन करेंगे तो नए कंडीशंस होंगे, नए घोड़े होंगे, उनकी उम्र फ़र्क होगी, ये सब चीज़, तो इसलिए जो है वो इन्फिनिट रेपिटिशंस का भी कोई सवाल नहीं पैदा होता। तो फ्रीक्वेंसी तो वर्क नहीं करती, ऑब्जेक्टिव प्रॉबिलिटी भी कोई समझ नहीं आती, तो यहाँ पे मगर सब्जेक्टिव प्रॉबिलिटी वर्क्स फाइन कि हाँ उस पर बेटिंग होती है, तो बेटिंग में लोग ऑड्स डालते हैं कि इसकी ये प्रॉबिलिटी है उसकी वो प्रॉबिलिटी है, तो यानी प्रॉबिलिटी एक मेंटल फिनोमेना के तौर पे यहाँ पे हॉर्स रेस में नज़र आती है साफ। मसला ये है कि बिलीव्स आर सब्जेक्टिव, तो पॉजिटिविज्म तो कहता है कि सब्जेक्टिव चीज़ें तो नहीं हो सकती हैं। तो अब एक बहुत ज़बरदस्त आर्ग्यूमेंट ब्रेजियंस ने निकाला इस मसले को हल करने के लिए, जो बिल्कुल ही गलत है मगर सब दुनिया में मशहूर है, फैला हुआ है, उसकी बुनियाद पे बड़े बड़े महलात कायम हैं जो आज भी चल रहे हैं, सारी की सारी इकोनॉमिक्स भी इसी आर्ग्यूमेंट की बुनियाद पे चल रही है। तो उस आर्ग्यूमेंट को मैं अब एक्सप्लेन करता हूँ कि वो आर्ग्यूमेंट क्या है। हम ये कहते हैं कि चलो अब हम कॉइन फ्लिप को प्रॉबिलिटी डिफाइन कर रहे हैं, अब हम कहते हैं कि अच्छा फ्रीक्वेंसी थ्योरी भी गलत है और प्रोपेंसिटी थ्योरी भी गलत है और लॉज एपिस्टीमिक थ्योरी भी गलत है, तो अब आखिर है क्या। मैं कहता हूँ कि ये बिलीफ है, तो हम कहते हैं कि बिलीफ तो तुम्हारी सब्जेक्टिव है, तुम्हारे दिमाग में क्या है किसको पता, इसको कैसे हम ऑब्जर्व कैसे करें, इसको ऑब्जर्वेबल बनाओ। मैं कहता हूँ कि अच्छा अब वेरी इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट, मैं कहता हूँ कि यू नो द प्रॉबिलिटी ऑफ अ कॉइन फ्लिप। अब कॉइन फ्लिप में तो खैर तुम्हें शायद पता भी हो, मगर हम कहेंगे कि ये जो हॉर्स रेस है इसमें फलाना घोड़े जीतेगा, इसकी प्रॉबिलिटी भी तुम्हें पता है। तुम कहो कि मुझे कैसे पता, मैं ना घोड़ों को जानता हूँ ना मैंने, मैं कहूँगा नहीं तुम्हें पता है, कहो अच्छा राज, तुम कहोगे नहीं मुझे नहीं पता है, मैं कहता हूँ अच्छा मैं प्रूव करता हूँ कि तुम्हें पता है। तो दिस इज द आर्ग्यूमेंट, आई एम गोइंग टू प्रूव कि यू नो द प्रॉबिलिटी दैट अ हॉर्स विल विन। फिलहाल मैं कॉइन्स के लिए कर रहा हूँ, मगर इट आर्ग्यूमेंट वर्क्स फॉर एनीथिंग। चलो हेड्स एंड टेल्स, फर्ज करो कि कॉइन बायस्ड है, ताकि थोड़ा सा यानी इसमें
अनसर्टनिटी आ जाएगी कौन सी चीज़ है। अब हम कहते हैं कि अच्छा मैं तुम्हें दो लॉटरीज देता हूँ, दो टिकट्स हैं, और इस्लामी बनाने के लिए इसमें जीत का यानी हार जीत नहीं, गैम्बलिंग नहीं है, दोनों सूरत में तुम ही जीतोगी। अब एक लॉटरी है L1, ये $1 और 0 है, तुम्हें अगर हेड्स आ गया तो $1 मिल जाएंगे और टेल्स आ गई तो 0 मिल जाएगी। L1 ये लॉटरी है। L2 ये है कि 0-1, अगर हेड्स आ गया तो तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, टेल्स आ गया तो $1 लेगा। अब ये दोनों लॉटरी तुम्हारे सामने है, अब चॉइस, रिमेंबर ये बेसिक प्रिंसिपल है पॉजिटिविज्म का कि ऑब्जर्वल चीज़ों को करना है हमें, तो चॉइस तो ऑब्जर्वल है। अब तुम चूज करो, ये वाली लोगे या ये वाली लोगे, यू हैव ओनली वन पॉसिबिलिटी। तो अब जो भी तुम चूज करोगे दैट विल रिवील विच वन यू थिंक इज मोर लाइकली। अगर तुमने पहली वाली ले ली तो तुम्हें हेड्स ज्यादा लाइकली लग रहे हैं, दूसरी वाली ले ली तो टेल ज्यादा लाइकली लग रहा है, और अगर बराबर है तो यू आर इनडिफरेंट, यू विल टेक ईदर वन, डजंट मेक मच डिफरेंस। अच्छा तो लेट सपोज कि तुम अनाउंस कर दो कि मैं दोनों में से कोई भी ले सकता हूँ, ताकि हमें इंडिफरेंस से हमें पता चल जाता है एग्जैक्ट, अगर तुम इंडिफरेंट हो तो हमें एग्जैक्टली पता चल गया कि तुम्हारी प्रॉबिलिटी 50% है, अगर इंडिफरेंट नहीं हो, फर्ज करो तुमने कि मेरी इसकी तरजीह है, तुमने L1 चूज कर लिया, तो वी नो के प्रॉबिबिलिटी एच इज ग्रेटर देन टी, सब्जेक्टिव प्रॉबिबिलिटी, योर मेंटल प्रॉबिबिलिटी ऑफ हेड्स इज ग्रेटर देन प्रॉबिबिलिटी, क्योंकि तुमने उसको तरजीह दी। तो अब हम क्या करें, हम थोड़ा सा पेमेंट फॉर टेल्स बढ़ा देते हैं। अब जो दूसरा चॉइस है वो है कि ठीक है ये डॉलर वो तो तुम्हारा हो गया, अब दूसरा दूसरी चॉइस है, एक है $1-0 जो कि हेड्स में $1 देगा, और दूसरा है जो टेल्स आ गया तो $2 देगा तुमको। अब इन दोनों में से कौन से लोगी तुम? तो इफ यू आर इनडिफरेंट, कह के ठीक है इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, तो फिर इट्स क्लियर के 2 टाइम्स यानी वो एक्सपेक्टेड यूटिलिटी होती है, यानी योर पे ऑफ फ्रॉम द लॉटरी टू इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल्स टाइम्स टू, तो 2 टाइम्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल्स इज इक्वल टू द प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड्स, 1 टाइम्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड्स, क्योंकि तुम इन दोनों लॉटरीज को बराबर मान रही हो। तो जब ये इक्वेशन है तो इससे कैलकुलेट कर सकते हैं कि सिंस पी ऑफ टी प्लस पी ऑफ एच मस्ट इक्वल 1, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल्स 1/3 है, प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड्स 2/3 है। तो इस तरह से चॉइसेस ओवर लॉटरी से हमने तुम्हारी सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी निकाल ली, मगर इस तरह से कोई भी आदमी अगर रैशनल है तो वो चॉइस करेगा, और गोया के हर रैशनल आदमी की प्रोबेबिलिटी होती है। अब हमने साबित कर दिया कि इवन दो यू मे थिंक यू डोंट हैव अ प्रोबेबिलिटी, यू एक्चुअली डू हैव अ प्रोबेबिलिटी, सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी। तो इसमें इस आर्ग्यूमेंट में एक फ्लॉ है पॉसिबल, और वो फ्लॉ ये है कि इफ यू समटाइम्स यू चूज वन समटाइम्स यू चूज द अदर, तुम्हारी चॉइसेस में कोई कोहेरेंस नहीं है, कभी कुछ कर लिया कभी कुछ कर लिया, कोई इसमें लॉजिक नहीं है। तो अब यहाँ पे जो है ना वो क्रिटिकल आर्ग्यूमेंट है जो दिया जाता है कि जिसकी वजह से हम कहते हैं कि नहीं इनकोहेरेंट चॉइसेस नहीं हो सकती हैं तुम्हारी, इनकंसिस्टेंट कॉन्ट्रडिक्टरी चॉइसेस, मैंने ये आर्ग्यूमेंट यहाँ पे दिया नहीं है। फर्ज करो कि तुमने पहले वाली लॉटरी में L1 L2 में L2 ले लिया, विच शोज के प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल्स इज बिगर, ठीक है, और दूसरी लॉटरी में तुमने L1 ले लिया, हालांकि तुम्हें यानी अब वो $2 ऑफर कर रहा था टेल में, तो अगर टेल्स इज बेटर तो फिर ये डबल ही बेटर हो गई, तो अब यहाँ पे वन लेना हेड्स में इज स्टूपिड, यानी यू आर कॉन्ट्रडिक्टिंग योर सेल्फ, जो पहली बात आपने पहली लॉटरी में कही वो दूसरी में उसकी ऑपोजिट कह रहे हैं, तो ये कॉन्ट्रडिक्टरी है, ये इनकोहेरेंट चॉइस है। अब जो आर्ग्यूमेंट है वो बहुत सिंपल है, वो कहता है कि फर्ज करें कि हम इसको स्विच कर दें, इस चॉइसेस से हमने पहले L2 लिया फिर L1 लिया, तो इसमें हमें अगर टेल्स आया तो हमें 1 मिलेगा और हेड्स आया तो हमें 1 मिलेगा, ठीक है ना, ये दो लॉटरीज मेरे पास है। अब हम इसको स्वाप कर लें, हम पहली चॉइस में $1-0 ले लें तो हमें हेड्स में 1 मिल जाएगा, और दूसरी में हम L2 चूज करें तो टेल्स में 2 मिल जाएगा, तो हर हालत में मेरी सिचुएशन बेटर है,
समझ गए ना, ये इनकोहेरेंट चॉइसेस आर डोमिनेटेड। अगर मैं दूसरी तरह से चूज करता तो मुझे रेन हुई यानी हेड्स आया तो भी, हेड्स आया तो मुझे वन मिलेगा दोनों सिचुएशन में, और टेल्स आया तो मेरी कोहेरेंट चॉइस में मुझे टू मिलेगा और इनकोहेरेंट चॉइस में वन मिलेगा। तो हर हालत में आई एम वर्स ऑफ। तो इसलिए नो रैशनल पर्सन विल मेक अ कॉन्फ्लिक्टिंग और कॉन्ट्रडिक्टरी चॉइस। ये तो बेसिक आर्ग्यूमेंट है। तो इससे हमने साबित किया कि आपको फोर्सफुली यू मस्ट मेक कोहेरेंट चॉइसेस, एंड कोहेरेंट चॉइसेस मीन्स के यू हैव अ प्रोबेबिलिटी। अब आपको पता नहीं था कि आपको प्रोबेबिलिटी मालूम है, मैंने साबित कर दिया कि आपको प्रोबेबिलिटी मालूम है। अब ये आर्ग्यूमेंट ने सारी दुनिया को धोखा दे रखा है, बिल्कुल गलत आर्ग्यूमेंट है। हमारा दिल बतलाता है कि यह गलत है, मगर दिमाग जो है वो उसको काबू कर लेता है। और नोबडी अंडरस्टैंड्स व्हाई दिस आर्ग्यूमेंट इज रॉन्ग। बड़े बड़े लोगों ने इस पे बहुत सारा मकालात लिखे हुए हैं, किसी को समझ में नहीं आया कि इसमें प्रॉब्लम क्या है आर्ग्यूमेंट में। तो प्रॉब्लम यह है, ये नहीं है कि आर्ग्यूमेंट रॉन्ग क्यों है, प्रॉब्लम ये है कि वाई डिड इतने बड़े बड़े लोग जो हैं वो इतनी मामूली सी गलती को नहीं पकड़ सके। और इसका बेसिक प्रॉब्लम ये है कि ये लॉजिकल पॉजिटिविज्म की वजह से है। जो इशू ये है, जो लॉजिकल पॉजिटिविस्ट थ्योरी है वो ये कहती है कि जो अनऑब्जर्वेबल है इट मे एग्जिस्ट। वो ये नहीं कहते, इनकार नहीं करते कि इट मे एग्जिस्ट, मगर इट डजंट मैटर, उसके बारे में तुम जो मर्जी आए थ्योरी बना लो। चुनांचे जो हम लोग अपनी यूटिलिटी थ्योरी में कहते हैं कि भाई पीपल हैव यूटिलिटी फंक्शंस और उसको हम मैक्सिमाइज करते हैं, तो हर आदमी जानता है कि मेरे पास नहीं है। तो वो कहते हैं कि इट डजंट मैटर कि तुम्हारे पास है या नहीं है, ये अनऑब्जर्वेबल है। अनऑब्जर्वेबल के पास हम अपनी मर्जी से थ्योरी बना सकते हैं, ओनली थिंग विच मैटर्स इज के आउटकम मैच कर जाए। तो इसलिए उनको कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होता है कि मैं कहता हूँ कि भाई मेरे तो कोई यूटिलिटी फंक्शन नहीं है। कहते हैं कि वो तो अनऑब्जर्वेबल है, अनऑब्जर्वेबल फ्री है। इसी तरह से तुम्हारी बिलीफ जो है ना वो फ्री है, वो अनऑब्जर्वेबल है, इसलिए दे डोंट मैटर। अब हमें पता है, हमारे दिल कहते हैं कि नहीं हमारी बिलीफ्स हैं कुछ, किसी चीज़ के बारे में मुझे पता है, किसी चीज़ के बारे में मेरे नहीं पता है। ये कि ये अनऑब्जर्वेबल है, इसके बारे में जो मर्जी आए थ्योरी बना लो, ये गलत बात है। मगर यही बात है जो चल रही है और जिस पे इतनी बड़ी यानी इकोनॉमिक्स चल रही है कि जो मर्जी आए कह दो अनऑब्जर्वेबल के बारे में। हालांकि अनऑब्जर्वेबल इज इम्पॉर्टेंट एंड इट मैटर्स, और जो लोग यूमिनून बिलगैब हैं वो समझते हैं इस बात को, और जो लोग यूनक्यून बिलगैब हैं उनको उनके दिमाग ही से ये बात निकल गई। चलो, तो द नेचर ऑफ द आर्ग्यूमेंट इज के सपोज आई आस्क यू कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ रेन टुमारो, तुम मुझसे कहोगी कि आई डोंट नो, मुझे क्या पता क्या प्रोबेबिलिटी है, आई कैन मेक अ गैस, मगर आई डोंट नो। नहीं नहीं नहीं, यू नो, तुम्हें पता है कि ये 33% है कि 35% है। नहीं भाई, इतना एक्यूरेटली तो मैं नहीं कह सकती। मैं कहूँगा नहीं कह सकती, आई गिव यू अ लॉटरी कि जिसमें 33% में तुम्हें फ़ायदा होगा और 35% में नुकसान होगा, एंड यू हैव टू मेक अ चॉइस। अच्छा, अगर तुमने कोई गलती की इधर उधर की तो शोज यूर इरेशनल, तुम कौन पसंद करेगा कि मैं बेवकूफ़ हूँ कहें तुमको। तो तुम कहोगे ठीक है, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, आई मेक कंसिस्टेंट चॉइसेस, मुझे ये पता है, थोड़ी बहुत मैं कैलकुलेटर पे अपना हिसाब लगा सकती हूँ, आई कैन मेक कोहेरेंट चॉइसेस। तो ये आई डोंट नो का आंसर जो है ना, इट इज नॉट अलाउड। तो हम अनऑब्जर्वेबल बिलीफ को रिप्लेस कर देते हैं एक्शन से। हम कहते हैं कि जो ऑब्जर्वेबल है वो मैटर करता है, जो अनऑब्जर्वेबल वो नहीं मैटर करता है। हालांकि इट्स एग्जैक्टली ऑपोजिट। तो दिस इज एग्जैक्टली द सेम एज द रिवील्ड प्रेफरेंस आर्ग्यूमेंट जो इकोनॉमिक्स में किया गया इसकी जगह पे, कि हमारे दिल में किस चीज की कितनी चाहत है, ये बात अनऑब्जर्वेबल है। अब जो इकोनॉमिस्ट हैं वो कहते हैं कि एवरीवन हैज अ यूटिलिटी फंक्शन, मैं कहता हूं कि मेरे पास नहीं है, वो कहते हैं कि अच्छा उसका जो है वो हम चॉइसेस करवाते हैं आपसे। अब आपके सामने चॉइस है, आप लें या ना लें, या जो चीज आप चूज करें। तो उसमें भी यही है कि अगर चॉइसेस आपकी कंसिस्टेंट और कोहेरेंट हैं तो देन इट शोज कि यू हैव यूटिलिटी फंक्शन।
तो मैं कह रहा था कि मेरे पास नहीं है, मगर आपने साबित कर दिया कि है। तो इसमें बस वही एक प्रॉब्लम आता है कि अगर कॉन्फ्लिक्टिंग चॉइसेस हो तो फिर यूटिलिटी फंक्शन डजेंट एग्जिस्ट, बिलीव्स डोंट एग्जिस्ट। मगर वो कॉन्फ्लिक्टिंग चॉइसेस वो कहते हैं कि रैशनल लोगों का कर ही नहीं सकते, क्योंकि अगर वो करेंगे तो दे विल बी लूजर्स फॉर श्योर। सो द क्वेश्चन इज व्हाट इज द फ्लॉ इन दिस आर्ग्यूमेंट। इसमें बड़े बड़े यानी उलमाए मगरिब जो हैं वो इसका कोई जवाब नहीं निकाल सकते। एक दो ने पता चलाया है मगर वो दूसरों तक पहुंचा नहीं सकते हैं, बात पहुंचा नहीं सके हैं कि क्या प्रॉब्लम है यहाँ पे। सेम आर्ग्यूमेंट फॉर यूटिलिटी फंक्शंस। अब मैंने यहाँ मैंगोज और लीचीज इस्तेमाल किए। फर्ज करो कि कोई यूरोपियन है या अफ्रीकन है या लैटिन अमेरिकन है जिसने दोनों फलों को नाम भी नहीं सुना पहले। अब हम उससे कहते हैं कि तुम्हें पता है कि तुम्हें कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद है? मुझे क्या पता, इसको चखा ना उसको चखा, नहीं, तुम्हें पता है। अच्छा, तो हमने एक एक डब्बे में, एक थैले में लीची दे दी, एक थैले में बतलाओ कौन सी लोगे। तो अब उसको खुशबू लगेगी तो मैंगो ही ले लेगा, मगर खैर वो दूसरी बात है। बात यह है कि वट एवर ही चूजेस, ये तुम्हें पसंद है, देखा तुमने ये चूज़ कर लिया। तो वो कहते हैं कि नहीं भाई, मैंने तो चूज़, दिस इज द आर्ग्यूमेंट, हम लोग ने प्रूव कर दिया। अगर तुमने लीचीज उठाई तो तुम्हें लीचीज पसंद है, अगर तुम मैंगो, तो तुम्हारी प्रेफरेंस थी क्योंकि तुमने चूज कर लिया। तो यही है, इस आर्ग्यूमेंट से एस्टैब्लिश किया जाता है कि एवरीवन हैज यूटिलिटी फंक्शन। आगे फिर इतनी लंबी चौड़ी मैथमेटिक्स और मशीनरी चलती है, हालांकि पहला आर्ग्यूमेंट की पहली स्टेप ही बातिल है, गलत है। मगर क्या गलती है ये किसी को समझ में नहीं आ रही। ये बेसिकली एक ही इशू है, बहुत इंटरेस्टिंग अमेजिंग आर्ग्यूमेंट है कि अगर कोई आदमी की चॉइसेस ट्रांजिटिव हैं तो फिर ही हैज अ यूटिलिटी फंक्शन, गारंटी, मैथमेटिकल प्रूफ है इसका लंबा चौड़ा। अगर उसकी ट्रांजिटिव नहीं है, मैंने ए बी चॉइस में ए चूज कर लिया, बी सी में बी चूज कर लिया, और सी ए में फिर सी चूज कर लिया, तो ये गलत हो गया। नहीं, इफ ए इज प्रेफर्ड टू बी एंड बी इज प्रेफर्ड टू सी, देन ए मस्ट बी प्रेफर्ड टू सी। तो अगर ये ट्रांजिटिविटी नहीं है तो फिर वो कहते हैं कि चलो, मैं कहता हूँ कि मेरे पास ट्रांजिटिव नहीं है। एंड एक्चुअली एम्पिरिकली यू कैन, पीपल डोंट हैव ट्रांजिटिव चॉइसेस, और इसकी बहुत सेंसिबल वजूहात हैं, मगर ये हमारे से इस वक्त रेलिवेंट नहीं है। तो हम ये जो इकोनॉमिस्ट आर्ग्यूमेंट है वो कहता है कि नहीं, यू कैंट हैव इनट्रांजिटिव चॉइसेस, क्योंकि अगर इनट्रांजिटिव चॉइसेस हैं तो मनी पंप आर्ग्यूमेंट लगता है कि मैं तुम्हारे अंदर से पंप करके मनी निकाल सकता हूँ। अच्छा, ये कैसे होगा? सिंपली ओवर सिंप्लीफाई कर रहा हूँ। आपके पास ए है, अब मैंने कहा अच्छा तुम बी लो, नहीं हाँ सी लोगे, तो सी यू प्रेफर टू ए, तो देर विल बी सम अमाउंट, क्योंकि आई एम अस्यूमिंग के दिस स्ट्रिक्ट, ऑल प्रेफरेंस आर स्ट्रिक्ट, बल्कि यूं समझ लो कि हर प्रेफरेंस बहुत स्ट्रांग है। सी इज स्ट्रांगली प्रेफर टू ए, बी इज स्ट्रांगली प्रेफर टू बी, तो ये स्ट्रांग इनट्रांजिटिविटी है। तो अब तुम्हारे पास ए है मगर सी को तुम बहुत ज़्यादा पसंद करते हो। अच्छा, तुम मुझे $1 दे दो, मैं तुम्हें सी दे देता हूँ, तो यू विल डू इट, क्योंकि यू लाइक सी मच मोर देन ए। तो तुम मुझे $1 दे, तुमने सी ले लिया। मैंने कहा अच्छा, मेरे पास बी है, तुम ये पसंद करोगे? तो तुम कहा हाँ ठीक है, $1 दे दो, मैं तुम्हें बी दे देता हूँ। बी दे दिया। तो अब मैं कहता हूँ अच्छा, मेरे पास ए भी है वैसे, पहले से पढ़ा हुआ, मैंने पहले तुमसे लिया था, ये लोगे? तुम कहा अच्छा ठीक है, क्योंकि बी से, तो तुम मुझे एक और, अब मेरे पास $3 आ गए तुम्हारे, और तुम वहीं पे हो जहां पे पहले शुरू की थी। तो दिस इज अ मनी पंप। अब मैं फिर से ये कर सकता हूँ पूरा चक्कर, तो जितने पैसे मैं चाहूँ तुमसे निकाल लूँ, और कोई चीज नहीं, देर इज नो इनपुट एंड आई एम गेटिंग मनी, तो दिस इज इरेशनल। तो नो बडी शुड बी इरेशनल, तो देयर फॉर नो बडी शुड बी हैव इनट्रांजिटिव प्रेफरेंसेस, देयर फॉर एवरीबडी हैज अ यूटिलिटी फंक्शन। वाह भाई वाह, जबरदस्त! सारी की सारी इकोनॉमिक्स इस आर्ग्यूमेंट पे कायम है, जो कि बुनियादी तौर पे गलत है, मगर गलती क्या है किसी को पता नहीं। अब
वेरी स्ट्रेंज। क्या हम लोग गौरों को इजाजत दें कि वो हमें बताएं कि तुम क्या बिलीव करते हो, तुम्हारे अंदर कौन सी यूटिलिटी फंक्शन है, या उनको इजाजत नहीं देनी चाहिए? हमने तो अब इसका कोई जवाब निकाले। अब हम कह रहे हैं कि आपके यू नो द प्रोबेबिलिटी ऑफ रेन टुमारो, यू नो द प्रोबेबिलिटी ऑफ अर्थक्वेक इन नेक्स्ट ईयर, यू नो द प्रोबेबिलिटी के वॉर होगी कि नहीं होगी, यू नो द प्रोबेबिलिटी, हर चीज की प्रोबेबिलिटी तुम्हें पहले से पता है, तुम खामखा के छुपा रहे हो मुझसे। स्ट्रेंज, हम लोग आई डोंट फील कि आई हैव अ यूटिलिटी फंक्शन। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम इसलिए पैदा हुआ क्योंकि उन्होंने यानी सारे अनऑब्जर्वेबल से इनकार किया। वो इन्होंने क्यों किया कि वो क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला से इनकार किया, और ये एक्सप्लिसिटली आता है, ये लॉजिकल पॉजिटिविस्ट ने अपने आर्ग्यूमेंट्स में ये लिखा है कि हम लोग ये सब जो तवहमात हैं इसका एक हतमी जवाब देना चाहते हैं, और कहते हैं कि अब ये सुपरस्टिशंस ख़त्म हो जाए, इसीलिए हम ये फलसफा बना रहे हैं जिसमें हम ये बतलाना चाह रहे हैं कि अनऑब्जर्वेबल्स जो हैं इनका कोई रोल नहीं है साइंस में, और साइंस ही है वो जिसके बारे में इंसान को इल्म हो सकता है। बहुत एक पावरफुल और परसुएसिव आर्ग्यूमेंट है ये। इस आर्ग्यूमेंट ने मुझे बहुत सालों तक धोखा दिया, और मैं खुद यानी इसमें मुबतला रहा बहुत अरसे तक। तो मगर अल्लाह वलीउल्लज़ीन आमनू यखरिजुहुम मिनज़ुलमाति इलन्नूर, वल्लज़ीन कफरू औलियाहुम अत्तागूत यखरिजूनहुम मिनन्नूर इलज़ुलमात उलाइक असहाबुन्नार हुम फीहा खालिदून। तो अल्लाह ताला ईमान वालों का दोस्त है और उन्हें अंधेरे से नूर की तरफ ले जाता है। तो जब आहिस्ता आहिस्ता मुझे ईमान नसीब हुआ तो फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता समझ में आने लगे कि ये बात जो है ये इसमें कुछ दाल में काला है, मगर क्या है समझ में नहीं आया। बहुत देर लगी बहुत मामूली चीज़ों समझने में, बाद में समझ में आए तो फिर बात बहुत वाजह हो गई, मगर कई साल लगे इसको समझने में कि इसमें क्या प्रॉब्लम क्या है आखिर। ये आर्ग्यूमेंट यानी फील इट फील्स रॉन्ग, मगर उसमें लॉजिकल फ्लॉ कहाँ है कुछ समझ में नहीं आता कि कहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। तो इस आर्ग्यूमेंट ने जिसमें लिखा है कि जो लोग इनकार करते हैं उनके दोस्त शैतान हैं, वो नूर से अंधेरे में ले जाते हैं। तो यही हुआ है कि ये पॉजिटिविज्म ने उन सबको धोखा दे दिया, और जो साफ अकल वाली बात थी उसको उन्होंने इनकार करके बेवकूफ़ी वाली बात को तस्लीम कर लिया है, और इसने उनके सारे सोशल साइंस को तबाह कर रखा है। अच्छा, अब मैं इसका हल बतलाता हूँ। तो इसका एक हम एनालॉगस आर्ग्यूमेंट पेश करते हैं आपके सामने कि एक स्वीडन में करेंसी है जिसको कहते हैं क्रोनर, और सूडान की करेंसी है प्यास्तर। अब इन दोनों के बीच में एक एक्सचेंज रेट है कि एक क्रोनर में कितने प्यास्टर आते हैं। अब आप लोग सबको ये पहले ही से पता है भाई, तुम्हें तो नहीं पता, पहली मरतबा नाम सुन रहा हूँ करेंसीज का, नहीं तुम्हें पता है। तो हम क्या कहते हैं, चलो ठीक है, मेरे पास यहाँ पे एक जेब में क्रोनर्स पड़े हैं बहुत सारे, दूसरे में प्यास्टर्स पड़े हैं। अब मैं तुम्हें चॉइसेस देने वाला हूँ। अब एक तरफ या तो तुम इतने क्रोनर्स ले लो या इतने प्यास्टर ले लो, अब तुम क्या चूज करोगे? एक तरफ मैंने 10 प्यास्तर रखे और दूसरी तरफ मैंने 10 क्रोनर्स रखे, बतलाओ कौन से वाले लोगे? अब पैसा है तो रैशनल नहीं है कि तुम इनकार कर दो कि मैं नहीं लेता, तो 10 क्रोनर अब तुमको गेस करना होगा। तुम्हें सोचोगे, तुम कहोगे चलो ठीक है, मैं 10 क्रोनर, वो यूरोपियन करेंसी मजबूत होती है उसको मैं ले लेती हूँ, 10 क्रोनर मैंने उठा लिया। अच्छा, मैंने अब एक और बंडल लगाया जाए, इससे पता चला कि यू थिंक के क्रोनर्स आर मोर वैल्यूबल देन प्यास्टर्स। तो अब मैं कहता हूँ अच्छा ठीक है, 10 क्रोनर लो और 20 प्यास्टर लो, अब इसमें से क्या लोगे? तो अल्टीमेटली इफ यू कीप ऑन मेकिंग कंसिस्टेंट चॉइसेस आई विल नैरो इट डाउन एग्जैक्टली टू वन नंबर, कि ये है तुम्हारी एक्सचेंज रेट जो बिलीफ है। अगर तुम इनकंसिस्टेंट चॉइस करो तो सेम आर्ग्यूमेंट अप्लाइज, यानी देन आई कैन प्रूव के नो मैटर व्हाट द एक्सचेंज रेट यू कैन डू बेटर बाय अवॉइडिंग इनकंसिस्टेंसी। तो यू हैव टू मेक कंसिस्टेंट चॉइसेस। तो इसके माने कि एवरीबडी नोज द एक्सचेंज रेट बिटवीन स्वीडिश क्रोनर्स एंड सूडानीज प्यास्टर्स।
तो अब इससे हमें यह पता चला कि ऑफ कोर्स वी नो कि वी डोंट नो द एक्सचेंज रेट. अब जो प्रोबेबिलिटी है ना, वो थोड़ी सी मुभिम सी चीज़ है, हमें समझ में नहीं आता. शायद मुझे मालूम हो और मुझे पता नहीं हो कि मुझे मालूम है. मगर ये रोलर कोस्टर तो बहुत ही वाजह चीज़ है. इसमें कोई किसी को कोई ये नहीं कह सकता, हाँ मुझे मुझे मालूम नहीं है, मगर असल में मुझे गलत फहमी हुई, मुझे असल में मालूम ही था ये, और मुझे धोखा हो गया, मैं अपने आप को कि इल्म की गहराई को नहीं समझ सका. ये कोई नहीं कह सकता, हर आदमी को बात समझ में आ जाएगी. तो बात ये है कि इन सम डिसीजन प्रॉब्लम्स यू आर फोर्स टू मेक अ चॉइस एंड मेक अ कमिटमेंट, एंड यू हैव टू कमिट के अच्छा यू हैव टू नेम अ नंबर एंड देन यू हैव टू एक्ट अकॉर्डिंग टू दैट नंबर इवन दो यू डोंट हैव दैट बिलीफ. तो हैविंग अ बिलीफ, यही एक मसला है. जो जो पॉजिटिविस्ट है वो कहता है एक्टिंग अकॉर्डिंग टू द बिलीफ एंड हैविंग द बिलीफ, दीज टू आर द सेम थिंग. और अगर हम कहें कि अनऑब्जर्वेबल का कोई हैसियत नहीं है, तो फिर दैट्स द ओनली थिंग, दैट्स द ओनली पॉसिबिलिटी, क्योंकि एक्टिंग अकॉर्डिंग टू बिलीफ इज ऑब्जर्वेबल एंड हैविंग बिलीफ इज नॉट ऑब्जर्वेबल. तो हैविंग बिलीफ का, इनफैक्ट दिस इज द मेन आर्ग्यूमेंट ऑफ पॉजिटिविज्म, कि हर चीज जो अनऑब्जर्वेबल है उसका कोई ना कोई ऑब्जर्वेबल मैनिफेस्टेशन होता है. तो अनऑब्जर्वेबल जब हम यानी ये प्रॉब्लम आया पॉजिटिविस्ट को कि हम अनऑब्जर्वेबल हर वक्त इस्तेमाल करते हैं, ग्रेविटी की बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं, हजारों चीजें हैं जो अनऑब्जर्वेबल हैं जिसकी साइंस में बात होती है, तो इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता. तो उन्होंने कहा कि जब हम अनऑब्जर्वेबल की बात करते हैं तो उसका मतलब ही यही होता है कि उसका कोई ऑब्जर्वेबल मैनिफेस्टेशन, जैसे ग्रेविटी तो नहीं नजर आती मगर उसके असरात नजर आते हैं कि प्लैनेट्स हैव एलिप्टिकल ऑर्बिट्स. तो उन्होंने कहा कि असल में जब हम ग्रेविटी की बात करते हैं उससे मतलब हमारे ये होता है कि जो प्लैनेट्स हैं उनकी ऑर्बिट्स होती हैं. इसी तरह से असल जब हम बिलीफ्स की बात करते हैं तो उसका मतलब ये है कि उसके जो एक्शंस हैं वो उसका बिलीफ का इजहार हैं जो नजर आते हैं, और वही मतलब है बिलीफ का उसका, क्योंकि जो अंदरूनी चीज़ है वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करती है ना, यानी वो उसका कोई हमारे पास उस तक रसाई नहीं. तो अब ये है कि इन सम सिचुएशंस हम ऐसे सिचुएशंस इजाद कर सकते हैं जिसमें यू आर फोर्स्ड टू एक्ट एज इफ यू हैव अ बिलीफ. अब हम कहें मसलन कि देखो तुम्हारी एक बिलीफ है प्रोबेबिलिटी में, और वो बिलीफ एक नंबर है 0 और 1 में, और तुम मुझे बतलाओ वो क्या है नंबर, नहीं तो मैं तुम्हें शूट कर दूंगा. तो अब तुम कहोगे कि हाँ मेरी बिलीफ है सर 0.75, क्या चाह रहा है. तो अब ये हो गई तुम्हारी में, क्योंकि यू आर एक्टिंग, अब तुम्हारा एक्शन जो है वो 0.75 वाला है. अब चूंकि बिलीफ तो बीच में से निकल गई है इसलिए अब मैंने तुम्हें फोर्स कर दिया. इसी तरह से मैं तुम्हारे सामने लॉटरीज लग के तुम्हें फोर्स कर सकता हूं कि तुम एक बिलीफ नेम करो, मगर इसके ये मतलब नहीं है कि वो बिलीफ नहीं है. अच्छा, जो बिलीफ के असरात हैं और जो एक्शन के असरात हैं वो वेरी डिफरेंट है. अब मसलन हमने आपको फोर्स कर दिया मगर आपकी बिलीफ तो नहीं है, तो इसमें कोई स्टेबिलिटी नहीं है. अगली बार कुछ हुआ तो वो यानी अ पर्सन हु हैज अ बिलीफ इज डिफरेंट फ्रॉम द पर्सन हु डजंट हैव दैट बिलीफ, और वो बहुत सारे तरह से मैनिफेस्ट करेगा. ये सिर्फ लॉटरीज के, जब हम आपके सामने लॉटरीज पेश करेंगे तो वो आप एक बिलीफ बना लेंगी क्योंकि दिस इज वॉट इज रिक्वायर्ड बाय द सिचुएशन, मगर जब वो सिचुएशन खत्म हो जाएगी, अच्छा जब तक ये लॉटरी हम आपके सामने पेश नहीं करेंगे तब तक तो कोई बिलीफ नहीं है. यानी बिलीफ तो बनेंगी जब यू आर फोर्स्ड इनटू इट. तो इसलिए यू कैन नॉट से कि पहले से तुम्हारे पास बिलीफ्स मौजूद हैं. बिलीफ्स तो वजूद में उस वक्त आती हैं जब मैं फोर्स करता हूं. तो ये मसला है. इसी तरह से सारे सिचुएशन हैं कि क्रोनर्स और पियास्टर्स में तुम्हारी कोई बिलीफ तो है नहीं, मगर आई कैन फोर्स यू टू इन अ सिचुएशन वेयर. बस सिंपल सी बात है, दो रास्ते हैं तुम्हारे सामने, तुम्हें आगे पता नहीं मंजिल क्या है. अब तुम्हें जाना तो है किसी एक रास्ते पे, यानी सपोज कि ऐसा है सिचुएशन कि यू हैव टू वॉक, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यू विल चूज वन ऑफ दोज. तो अब हम कहें कि अच्छा दिस रिवील्स के दो मंजिलें हैं, एक तरफ जन्नत है एक तरफ जहन्नम है. अगर तुम जहन्नम के रास्ते में चले, दिस बिलीव दिस शोज दैट यू आर प्रेफरिंग जहन्नम. भाई इट डजन शो, इट मीन्स कि यू डोंट नो कि रास्ता क्या है, डजन शो एनी थिंग. मगर
एक्सपोज्ड हम ये कह सकते हैं कि भाई आपकी चॉइस जो है आपकी बिलीफ को रिवील कर रही है। तो चॉइस तो करना है, बिलीफ का कोई भरोसा नहीं है। तो दिस इज द फ्लॉ इन द आर्ग्यूमेंट विच, तो एक्टिंग अकॉर्डिंग टू अ बिलीफ इज डिफरेंट फ्रॉम हैविंग। ये बात इतनी यानी ऑब्वियस ही है कि इसका यानी पूरा एक लेक्चर इस पे लेना के समझाने के लिए इज नॉट नेसेसरी। मगर बात यह है कि इस बात पे यानी इस छोटी सी गलती पे एक बहुत बड़ा अफसाना नहीं सिर्फ खड़ा हुआ है बल्कि खड़ा हुआ है अभी भी। इसी पे दुनिया कायम है, सारी थ्योरीज जो हैं वो इसी गलत फहमी पे चल रही है। सारी की सारी इकोनॉमिक थ्योरी की बुनियाद पे ये गलत फहमी है। अच्छा, तो यहां से हम इस नतीजे पे पहुंचे कि फ्रीक्वेंटिस्ट डेफिनेशन भी रॉन्ग है, जो बेजियन डेफिनेशन है इन टर्म्स ऑफ बिलीफ्स ये भी रॉन्ग है, और इसके अलावा बहुत सारे और रॉन्ग डेफिनेशन हैं। अब सही डेफिनेशन है बाज लोगों ने इधर उधर दिया है, मगर वो मंजरे आम पे नहीं है। तो जो सही डेफिनेशन है वो अफलातून से शुरू होता है। अच्छा, अफलातून की थ्योरी को पॉजिटिविस्ट ने रिजेक्ट कर दिया, इसलिए उसका अभी कहीं हमें तذکرہ नहीं मिलता। और हमने जब पढ़ा तो हमें उस पे उसका मजाक उड़ाना सिखलाया गया कि ये तो बेवकूफ़ी की बातें हैं, और हमने इसी को कबूल कर लिया। तो प्लेटो ने कहा कि एक वर्ल्ड ऑफ आइडियल्स होती है, इसको हमारे उलमा ने आलमुल मिसाल कहा है, उन्होंने भी अफलातून से लिया है। अब ये आलमुल मिसाल जो है ये आइडियल वर्ल्ड है, एक परफेक्ट वर्ल्ड है। इसमें ये सिर्फ इमेजिनेशन में एग्जिस्ट करती है, इसका कोई रियलिटी से वो नहीं है मैच। अब ये क्या है, मसलन इमेजिन अ परफेक्ट सर्कल। अब सर्कल परफेक्ट है, इसमें कोई कोना नहीं, और हर चीज है उसकी लेंथ जो है वो जीरो है, डायमेंशनलेस है। अब दुनिया में कोई ऐसा सर्कल है ही नहीं। हम पेंसिल से बनाए तो उसकी विड्थ भी होती है, और उसमें थोड़ा सा हमारी पेंसिल जो है वो स्लिप भी कर जाएगी, और बहुत सारी चीज़ें हम माइक्रो डिटेल देखेंगे तो पता चल जाएगा कि ये परफेक्ट सर्कल नहीं, और ना बन सकता है। इट्स एन इमेजिनरी थिंग, इट कैन नेवर कम। तो इसी तरह से कंसिडर द नंबर 2 या द नंबर 10। अब ये नंबर क्या है बतलाओ, ये दुनिया में इसका क्या, जिसने मैं तुम्हें इसका वो देखता हूँ, अच्छा ये 10 कुर्सियां हैं मगर ये नंबर तो नहीं है ना, नंबर कहाँ है बतलाओ मुझे, कहीं दुनिया में नंबर 10 दिखलाओ। हम उसकी मिसाल दिखला सकते हैं कि ये 10 है वो 10 है, मगर हम नंबर नहीं दिखला सकते। यहां दुनिया में उसका कोई वजूद ही नहीं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है। तो इसी तरह से चेयर ले लो, अब व्हाट इज अ चेयर, अब ये एक चेयर है मगर ये चेयर तो नहीं है ना, एक कॉन्सेप्ट है चेयर की, वो कहाँ है। ये भी चेयर है, ये भी चेयर है, ये भी चेयर है, इन सब बहुत फर्क है, वो लाल है, ये काली है, वो भूरी है, उसके शक्ल फर्क। तो अब ये कैसे, ये क्या चीज है चेयर, इसको कोई भी अगर तुम लिख के बैठने के बतलाओ कि इसका कोई डेफिनेशन लिखो, नहीं लिख सकोगे, क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड, यानी बहुत सारी चीजें चेयर हो सकती हैं। तो मगर हम लोग पहचान लेंगे कि अच्छा ये भी चेयर, तो ये एक चेयर है जो आलमुल मिसाल में एग्जिस्ट करती है। अब ये जो अल्लाह ताला ने चीजों के नाम सिखलाया आदम अलैहिस्सलाम को, ये आलमुल मिसाल की चीजें थी जो दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती हैं, और उससे हम काम करते हैं। यानी ये चेयर जो है ये बहुत काम की चीज है, यानी ये कॉन्सेप्ट है जिसके जरिए से हम बहुत बड़े एक ऑब्जर्वेशंस को, अगर हम हर चीज का अलग नाम रखें कि अच्छा ये चेयर ए है, ये चेयर बी है, इन दोनों में आपस में कोई ताल्लुक नहीं, तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि मिलियंस ऑफ चीजें आ जाएंगी। हम बहुत आसानी से इस दुनिया को समझ लेते हैं, ये भी एक कमरा है, मैं ऑफिस में जाऊंगा तो वो भी मेरा एक कमरा है, तुम भी एक कमरे में जाओगे, कमरा, ये कमरे एक कॉन्सेप्ट है। इस तरह से हम दुनिया को आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि हम थोड़ी सी कॉन्सेप्ट में बहुत सारी चीजें जो को सबको क्लासिफाई कर देते हैं। इसके बगैर हम दुनिया को नहीं समझ सकते, हम हर चीज को अलग लेते और हर चीज को अलग से, तो हम समझ नहीं सकते थे, क्योंकि जो सिमिलैरिटीज हैं चीजों की वो नजर नहीं आती। तो जिस तरह से रेड है, अब रेड क्या है, अब ये लाल, अब इसमें भी बेशुमार शेड्स हैं, वेरिएशंस हैं, दुनिया में इसकी कोई हम मिसाल नहीं। तो ये आलम अल मिसाल और एक रियल वर्ल्ड है।
तो रियल वर्ल्ड जो है वो रिफ्लेक्शन है आलमुल मिसाल का। इसमें हर चीज़ जो है, तो इसमें उसने कहा कि बेसिकली हम एक परफेक्ट इंसान है और एक हम लोग हैं, और हमारे जहन में तसव्वुर है परफेक्शन का। तो अब हम कोशिश करें कि परफेक्शन को हासिल करें। तो अब ये मेरी गलत स्लाइड आ गई। तो अब ये जो गलत फहमी है, ये जो अब जो पॉजिटिविस्ट है उसने कहा कि आलमुल मिसाल से तो इनकार कर दिया, क्योंकि ये तो इमेजिनरी चीज़ है, अनऑब्जर्वेबल है। अब इनकार कर दिया तो वो दुनिया समझने से कासिर हो गया, क्योंकि ये मसलन ये चेयर की कॉन्सेप्ट, इस पे बाज़ाब्ता बहस हुई कि ये चेयर की कॉन्सेप्ट है कि नहीं है, ये क्या है, और वो लोग गलत नतीजे पे पहुंच गए। उसके उन्होंने अपना कोई फ़लसफ़ा बनाया है कि ये कैसे हम इसको समझ सकते हैं, मगर वो फ़लसफ़ा गलत है, मगर डोमिनेंट वही है आजकल। तो अब इससे बहुत सारे प्रॉब्लम्स पैदा हुए। जैसे बेसिकली देखो, हर हर मॉडल जो है वो आलमुल मिसाल में है, और जो रियलिटी है वो दुनिया में है। इन दोनों में आपस में कोई मैच नहीं है। एक चीज़ है जिससे इस बात को समझाया जाता है, उसको कहते हैं अंग्रेजी में मेटाफर, जिससे हम कहें कि ये अकबर जो है वो बादशाह अकबर शेर है। अब ये हमें पहले से मालूम है कि अकबर शेर नहीं है, यानी ये बात, यानी अगर हम इसको लिटरली माने तो ये बेवकूफ़ी की बात होगी। तो जब हम ऐसी बात करते हैं तो ये कोई स्ट्राइकिंग सी बात है कि हम दो बिल्कुल ही नामुमकिन चीज़ें जिनमें आपस में कोई मुनासिबत नहीं है, उनको एक दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं। तो अब इंसान का तवज्जो जाती है कि क्यों हम ये कंपैरिजन कहते हैं। तो हम कहते हैं हाँ, शेर बहुत बहादुर होता है और अकबर भी बहुत बहादुर है। तो ये एक मिसाल है। किसी को ये गलत फहमी नहीं होती कि अकबर की दुम कहाँ है, क्योंकि वो लिटरल नहीं है, इसी को मेटाफर कहते हैं। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है, और इसके बहुत सारी मिसालें हैं, कि कहते कहते शेर है शेर है शेर है, लोग जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये तो वाकई शेर है, तो फिर वाकई वो दुम ढूंढने लगते हैं इसकी दुम का है। तो ये गलत फहमी अक्सर होती है। तो ये गलत फहमी स्पेशली अब हम शेर को तस्वुर से निकाल दें, जो मेटाफर है हमारा। तो अब यानी मसलन एक बहस चली फिजिक्स में कि लाइट जो है वो पार्टिकल है कि वेव है। अब मसलन हम एक स्लिट एक्सपेरिमेंट होता है, उसमें दो छोटे छोटे सुराख कर देते हैं और लाइट को गुजारते हैं, तो वो या तो एक में से जाती है, दूसरे में से जाती है, जिसको कहते हैं कि पार्टिकल है। मगर एक स्क्रीन होती है, उसके ऊपर लाइट के आके पार्टिकल्स हिट करते हैं, तो उसमें हम कैंसिलेशन देखते हैं कि अगर दो जगह पार्टिकल्स हिट करें तो वो बजाय इसके कि डबल लाइट हो जाए, वो एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। ये वेव की प्रॉपर्टी है, पार्टिकल की नहीं है। तो हम कहते हैं कि अच्छा, यहाँ पे स्क्रीन पे जो इमेज आ रहा है वो तो वेव का है, मगर जो स्लॉट्स के थ्रू गुजर रहा है वो तो पार्टिकल्स है। तो अब लाइट पार्टिकल है कि वेव है, इस पे बड़ी लंबी चौड़ी बहस चली। तो बात ये है, जो सिंपल सी बात है, कि वेव भी एक मॉडल है जो बाज़ जगह चलता है, यानी आलमुल मिसाल में से हम एक मिसाल उसकी लाइट की दे सकते हैं जो कि वेव है, और एक मिसाल उसकी दे सकते हैं जो कि पार्टिकल है, और दोनों सही हैं। जैसे एक शेर है उर्दू में के अकबर डरे नहीं थे सिकंदर की फौज से, मगर वो राम हो गए बीवी की नौज से। तो अकबर जो है वो अपनी सिकंदर की फौज के सामने तो शेर है, मगर अपनी बीवी के सामने भीगी बिल्ली है। तो अब कोई ये नहीं कन्फ्यूज हो, कह रहे भाई शेर है कि बिल्ली है, आप एक बात बतलाएं, ये दोनों बातें हमें कन्फ्यूज क्यों कर रहे हैं, नोबडी विल बी कन्फ्यूज बाय दिस। इसी तरह से ये कि लाइट वेव है कि पार्टिकल है, दिस इज नॉट अ प्रॉब्लम एज लॉन्ग एज यू अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ मॉडल्स। अनफॉर्चुनेटली ये जो बेसिक आइडिया है कि एक मॉडल है जो आलमुल मिसाल में है, एक रियलिटी है, और इन दोनों में एक करस्पॉन्डेंस है, ये गायब हो गई ड्यू टू द पॉजिटिविस्ट मिसकंसेप्शन। तो इससे बड़ी यानी बहुत ज़बरदस्त और शदीद हैरत अंगेज तौर पर गलत फहमियाँ पैदा हुई।
यानी ये पूरी जेरार्ड डेब्रू की किताब है थ्योरी ऑफ वैल्यू, इसमें एक मैथमेटिकल मॉडल है इकोनॉमी का। अब किसी ने ये नहीं पूछा कि इसका क्या करेस्पॉन्डेंस है, यानी यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है मार्केट की और एक रियल मार्केट है, अब इन दोनों में आपस में मैच कहाँ पे है, किसी ने नहीं पूछा। क्योंकि ये क्वेश्चंस के एक मॉडल अलग है, रियलिटी अलग है, दोनों में मैच करना है, ये तसव्वुर से गायब हो गई। तो अब वंस यू अंडरस्टैंड दिस, तो यू कैन कम टू अ करेक्ट अंडरस्टैंडिंग एंड डेफिनेशन ऑफ प्रॉबिलिटी, जो कि किसी के पास नहीं है फिलहाल दुनिया में। और वो ये है कि प्रॉबिलिटी बहुत सिंपल सी चीज़ है, इसको समझने की ज़रूरत है। वी नो इंटुइटिवली व्हाट प्रॉबिबिलिटी इज, और इसको हम ये जो लॉटरी है इससे कह सकते हैं कि चलो एक फर्ज करो कि एक डब्बे में हम टिकट्स डाल दें, हर टिकट पे एक नंबर लिख दें, और चलो 10 टिकट्स हैं या 20 हैं या 100 हैं, इस इज ऑल द सेम, हम सबको अच्छी तरह से शफल कर दें, उनमें से एक निकाल दें, इस तरह से निकालें कि सारी टिकट्स को इक्वल चांस मिले कि वो सेलेक्ट हो। अब ये मैंने तुम्हें डिस्क्राइब किया तो ये एक आलमुल मिसाल का एक्सपेरिमेंट है। इट्स नॉट तुम पूछोगे कि अच्छा वो डब्बा किस तरह से बनाओगे या टिकट्स को किस तरह से शफल करोगे, तो दैट्स दोज आर द रॉन्ग क्वेश्चंस, क्योंकि दोज क्वेश्चंस अप्लाई टू रियल वर्ल्ड, और रियल वर्ल्ड में दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। एक्चुअली दुनिया में ऐसा हुआ कि वियतनाम की लॉटरी हुई, ड्राफ्ट लॉटरी, जिसमें लोगों के नाम सेलेक्ट किए गए फॉर सेंडिंग टू द वॉर, तो इस पर जिंदगी और मौत का सवाल था, और वो लॉटरी में शफलिंग सही नहीं हुई, और इसको प्रूव कर दिया लोगों ने बाद में, क्योंकि प्रूव किया कि भाई ऑब्जर्वेशंस के दिसंबर की डेट्स ज़्यादा लाइकली थी, बर्थडे से हुई थी, और वो जनवरी की कम थी, तो वो शफलिंग उन्होंने सही नहीं की। तो रियल वर्ल्ड लॉटरीज में कैसे डब्बा बनाया और कैसे उसको शफल किया, सब चीज़ें आर इम्पॉर्टेंट, मगर जो हम प्रॉबिलिटी के कॉन्सेप्ट बतला रहे हैं वो परफेक्ट कॉन्सेप्ट है, उसमें डब्बा भी परफेक्ट है और शफलिंग भी परफेक्ट है और सब चीज़ों को एग्जैक्टली इक्वल प्रॉबिलिटी है टू द इन्फिनिट डेसिमल प्लेस, कंप्लीटली परफेक्ट। अब उसका रिफ्लेक्शन जो दुनिया में है, उसमें हर रिफ्लेक्शन में कुछ ना कुछ इम्परफेक्शन होगा, उसको सर्च करने में भी हमें फ़ायदा है, सब चीज़ें देखने की है, मगर हम जो मैच करेंगे तो हम ये कहेंगे अच्छा इस परफेक्शन को हम इस रियल ऑब्जेक्ट से मैच कर रहे हैं, अब इसमें कितना एक्यूरेट मैच है, दिस इज़ एन एम्पेरिकल मैटर, ये थ्योरेटिकली इन एडवांस नहीं तय किया जा सकता है, हम अप्लाई करेंगे देखेंगे कितना चलता है कितना नहीं चलता है थ्योरी, इसमें कोई इन एडवांस यानी मेंटली तय नहीं किया जा सकता है कि ये कितना अच्छा मॉडल काम करेगा, तजुर्बे की बात है। तो जब ये बात समझ में आई तो फिर एक एक हमारा बस, तो दिस इज ऑल, वंस यू अंडरस्टैंड दिस बेसिक प्रोबेबिलिटी मॉडल के एक बॉक्स है उसमें लॉटरीज हैं और उसमें टिकट्स हैं और उसमें से एक हम निकाल रहे हैं और सारी टिकट्स की इक्वल प्रॉबिलिटी है, तो दिस इज एवरीथिंग दैट यू नीड, सारे मॉडल्स प्रॉबिलिटी इसकी बेसिस पे कायम हो सकते हैं, दिस इज द फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक, इफ यू अंडरस्टैंड दिस ऑल ऑफ प्रॉबिलिटी इज अंडरस्टूड। अब इसको अब एक जमाना बेसिकली ये भी उसी के असरात थे कि अच्छा पहले मैं इससे पहले मैं दूसरी बात करूँ। अच्छा तो ये हमारा परफेक्ट लॉटरी मॉडल है, अब इससे हम कॉइन फ्लिप को मॉडल करते हैं, अब हमने एक रियल वर्ल्ड में कॉइन ली और उसको उछाला और वो हेड्स आ गया, अब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस दैट प्रोबेबिलिटी हेड्स इक्वल्स 1/2। अब मैंने तुम्हें बताया कि एक फ्रीक्वेंसी थ्योरी है उसको हमने रिजेक्ट कर दिया, एक बेजियन थ्योरी है वो कहती है कि मेरे दिमाग में इसके बारे में कोई बिलीफ है, ये प्रॉबिलिटी है, इसको भी मैंने रिजेक्ट कर दिया। तो अब असली क्या है, असली बात यह है कि देर इज अ आलमुल मिसाल में एक एक्सपेरिमेंट हम कर सकते हैं कि एक बॉक्स लें और उसमें 2 टिकट्स डालें, एक पे हेड्स लिखा हुआ है एक पे टेल्स लिखा हुआ है, और उसमें से एक को एट रैंडम ड्रॉ कर लें, अब ये परफेक्ट बॉक्स है, इसमें परफेक्ट टिकट्स हैं और परफेक्ट इक्वल प्रॉबिलिटी। अब मैं कह रहा हूं कि ये जो है ये बॉक्स, दिस इज अ मॉडल फॉर वॉट इज हैपनिंग वेन द कॉइन फ्लिप्स, तो बिल्कुल ये उसी तरह से है जैसे असद शेर है या अकबर शेर है, ये दोनों में चीज़ों में एक्चुअली तो कोई मैच नहीं है, एक में तो हम यानी आलमुल मिसाल में एक बॉक्स है उसमें लॉटरी टिकट है, एक यहाँ पे हम रियल वर्ल्ड में एक रियल कॉइन लेके उसको फ्लिप कर रहे हैं, तो देर इज नो
कंपेरिजन बिटवीन द टू. इट्स जस्ट लाइक अ मेटाफर, दो बिल्कुल ही अनलाइक चीज़ों को हम. तो अब हम कह रहे हैं कि अच्छा, जो आउटकम यहाँ पे रैंडम है वो उसी तरह से रैंडम है जिस तरह से उस बॉक्स की होगी. तो अब इज इट ट्रू और फॉल्स? अब हम ये इसका कोई यानी ट्रू और फॉल्स की बात ही नहीं, यानी इसकी कोई दम है नहीं यहाँ पे कि हम कहें कि ये परफेक्टली सफल हुआ कि नहीं हुआ. अब हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि इज इट अ प्रैक्टिकली, इज इट अ यूजफुल थ्योरी. यानी अब हम इस ये जो परफेक्ट वर्ल्ड है इसके हम बहुत सारे कैलकुलेशन कर सकते हैं. दैट्स व्हाट प्रोबेबिलिटी थ्योरी इज ऑल अबाउट, कि हम जो परफेक्ट वर्ल्ड है उसमें हम जिस तरह से जो जियोमेट्री है उसमें हम परफेक्ट पाइथागोरन थ्योरम प्रूव कर सकते हैं कि द स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेन्यूज दैट इज ओनली एप्लीकेबल टू द आइडियल वर्ल्ड. अगर हम दुनिया में कोई एक्चुअल ट्राइंगल बनाएंगे तो उसका 90 डिग्री एंगल होगा कि नहीं होगा, उसकी जो हाइपोटेन्यूज है उसकी लेंथ जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, कम हो जाएगी, तो बहुत सारे उसमें इम्परफेक्शन है. जो मैथमेटिक्स है वो हमेशा परफेक्ट है. इसी तरह से जो हमारा प्रोबेबिलिटी एक्सपेरिमेंट है इन द आइडियल वर्ल्ड इट इज ऑलवेज परफेक्ट, उसके परफेक्ट कैलकुलेशन हो सकते हैं, वो कैलकुलेशन हम करेंगे. दिस इज द पार्ट ऑफ द कोर्स. अब वो कितना किसी पर्टिकुलर रियल वर्ल्ड सिचुएशन को अप्लाई करता है ये तजुर्बे की बात है. बाज सिचुएशन में अप्लाई करता है, बाज में नहीं करता है. लोगों ने जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया है उन्होंने कहा है कि जब हम कॉइन फ्लिप करते हैं तो जो रैंडम कॉइन फ्लिप मॉडल है ये काफ़ी अच्छा अप्लाई करता है फॉर स्मॉल मॉडरेट लार्ज साइज. यानी 10 बार कर लो, 100 बार कर लो, 1000 बार कर लो तो अच्छा अप्लाई करता है. मगर और बहुत ज़्यादा करो 100,000 तो फिर से फेल करने लगता है. वजह उसकी ये है कि वो कॉइन घिस जाती है करते करते. तो इसलिए वो लॉन्ग, तो इसलिए यानी ये तजुर्बे की बात है कि दिस मॉडल वर्क्स वेल फॉर फ्रॉम बिटवीन 10 to 100,000 फ्लिप्स और उसके आगे जो है वो उसका कोई पता नहीं. तो अब आप इसको यूज विद कॉशन, यहाँ पे उसको शेयर कह लें, वहाँ पे उसको चूजा कह लें. यानी डिफरेंट मॉडल माइट अप्लाई इन द लॉन्ग रन, तो उसके लिए कोई और मॉडल सोचें. तो देर इज नो प्रॉब्लम, लाइट है, पार्टिकल है, बाज सिचुएशन वेव है, तजुर्बे की बात है. यू लर्न विद एक्सपीरियंस के इस मॉडल को कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए, इसको कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए. ये इन एडवांस नहीं सेटल हो सकता है. तो इस तरह से जो प्रोबेबिलिटी मॉडल्स हैं वो कॉइन फ्लिप्स पे भी अप्लाई करते हैं, हॉर्स रेसेस में भी अप्लाई कर सकते हैं, और एक और चीज़ ये है कि वो बिलीफ्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं. अब जो कॉइन फ्लिप्स हैं दे बिहेव इन सम वे एंड आई ऑल्सो हैव सम नॉलेज एंड बिलीफ अबाउट द कॉइन फ्लिप्स. दीज आर टू सेपरेट थिंग्स. एक तो कॉइन का बिहेवियर है, एक मेरी नॉलेज और बिलीफ अबाउट द कॉइन फ्लिप. तो यूजुअली रैशनल पीपल की बिलीफ्स विल मैच व्हाट विल हैपन, इन द सेंस के अगर कॉइन रैंडम है तो आई विल ऑल्सो बिलीव के दिस इज रैंडम. तो मेरी बिलीफ्स को भी मॉडल किया जा सकता है प्रोबेबिलिटी से. यूजुअली देयर विल बी अ गुड मैच बिटवीन व्हाट आई बिलीव अबाउट इवेंट्स एंड द नेचर ऑफ द इवेंट्स इफ आई हैव इनफ नॉलेज. अगर मेरी नॉलेज नहीं है, मसलन वो कॉइन फ्लिप जो है वो कॉइन बायस्ड है और मुझे ये पता नहीं है, तो आई विल बिलीव कि वो कॉइन की प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड्स हाफ है और एक्चुअल प्रोबेबिलिटी कुछ और होगी. तो बिलीव्स और एक्चुअल में फर्क तो हो सकता है, मगर जनरली मगर बेसिकली आई माइट हैव आई विल हैव यानी एक तो जो बेजियन प्रोबेबिलिटी है वो भी इसी तरह से मॉडल होती है कि उसका भी एक प्रोबेबिलिटी मॉडल है जो आलम मिसाल में है और उसके भी सारे सेम प्रोबेबिलिटी रूल्स लगते हैं. दैट इज द स्टैंडर्ड बेजियन मॉडल. द बेजियन मॉडल सेज दैट वी कैन मॉडल बिलीफ्स बाय प्रोबेबिलिटीज. अच्छा, अब इस पे काफ़ी सारी बहस है. लोग कहते हैं कि नहीं, एक्चुअल बिलीफ्स आर नॉट लाइक दैट और पीपल की बिलीफ जो है वो शार्प नहीं होती हैं, अनलाइक ऑब्जेक्ट्स. ऑब्जेक्ट्स की बिलीफ शार्प होते हैं. इट्स एग्जैक्टली 0.5, इट इज़ नॉट 0.51, इट इज़ नॉट 0.49. मगर जो हमारी बिलीफ्स हैं उसमें शार्पनेस नहीं होती इतनी. मगर फर्स्ट अप्रॉक्सीमेशन वो बेजियन बिलीफ मॉडल जो है वो काम कर सकता है. तो दैट इज़ वन वे टू कंस्ट्रक्ट सब्जेक्टिव प्रॉबिलिटी बाय. तो ये ऑब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी इज व्हेन वी अप्लाई द प्रोबेबिलिटी मॉडल टू रियल वर्ल्ड इवेंट्स. सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी इज व्हेन वी अप्लाई द प्रोबेबिलिटी वर्ल्ड मॉडल टू ह्यूमन बिलीफ्स. और दोनों अपनी जगह पे किसी न किसी दर्जे में सही हो सकते हैं, गलत हो सकते हैं, ये तजुर्बे की बात है.
समथिंग विच वी विल फाइंड आउट बाय एक्सपेरिमेंटिंग एंड असेसिंग के. तो ह्यूमन बिलीव्स पे भी बहुत एक्सपेरिमेंट्स हो चुके हैं कि आर दे इन अकॉर्डेंस विद बेजियन कैलकुलेशन. तो इसमें कभी होते हैं कभी नहीं होते हैं. तो बिलीव्स के बेहतर मॉडल्स बनाए जा सकते हैं. तो जो बेजियन प्रॉबिलिटी थ्योरी है इट इज ऑल बेस्ड ऑन द असम्पशन दैट पीपल हैव एग्जैक्टली प्रॉबिलिस्टिक बिलीव्स. अच्छा, इसमें भी वही लड़ाई हुई और अभी भी चल रही है दुनिया में कि जो लाइट और उसकी हुई, यानी जो पार्टिकल और वेव की हुई, कि कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, प्रॉबिलिटी तो फ्रीक्वेंसी है और वो प्रॉबिलिटी तो कॉइन में है और दिमाग में नहीं है. दिमाग में तो प्रॉबिलिटी होती नहीं है क्योंकि वो तो बहुत सब्जेक्टिव है, क्वालिटेटिव है, वेग है. और जो बेजियंस हैं वो इसका ऑपोजिट कहते हैं कि नहीं, प्रॉबिलिटी तो दिमाग ही में होती है, कॉइन में नहीं होती है. और इस पे लड़ाई चल रही है और काफ़ी, यानी गुत्थम गुत्था और शदीद किस्म की लड़ाई है. लोग एक दूसरे को गालियां भी देते हैं. तो मगर यानी लड़ाई की कोई बात ही नहीं है यहाँ पे. यानी बस वो एक गलत फहमी है जो पैदा हुई है, क्योंकि उन्होंने सारा का सारा मसला इसलिए हुआ कि उन्होंने अल्लाह ताला से इनकार किया. तो अब जो मैं बात आप लोगों को बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं खत्म करता हूँ, वो यही है कि लोगों को बहुत बड़ा धोखा है कि अहले मगरिब जो हैं बहुत अक्लमंद हैं. बात यह है कि वो बहुत ही मामूली मामूली बातों में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ हो गए और अभी भी कन्फ्यूज़ हैं. अभी भी हार्वर्ड में यही सब चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं जो मैं कह रहा हूँ आपसे, कि ऑब्वियसली एंड सिंपली फॉल्स आर्ग्यूमेंट्स हैं. ये सारी की सारी इकोनॉमिक थ्योरी जो है उसकी बेसिस से स्टार्ट्स बाय सेइंग कि पीपल हैव यूटिलिटी फंक्शन. अगर हम इसको निकाल दें बीच में से तो पूरी की पूरी इकोनॉमिक थ्योरी कोलैप्स कर जाती है, कुछ भी नहीं रहता बाकी. तो और ये जैसे कि मैंने बताया कि ये आर्ग्यूमेंट ही गलत है, पीपल डोंट हैव यूटिलिटी फंक्शन. अच्छा, जो एक्चुअली जो ऑब्जर्वेशन जो रियलिटी में होता है लोगों ने किया है कि अच्छा, सपोज आई गिव यू अ चॉइसेस, दिस इज द बेसिक आर्ग्यूमेंट के मैं आपको गुड्स देता हूँ, आपको दो बंडल देता हूँ, आप चूज करें इसको, इसको लेंगे कि उसको लेंगे. तो ऑब्वियसली यू डोंट हैव प्रेफरेंसेस मगर यू टेक वन, समथिंग इज बेटर देन नथिंग. अब अगली चॉइस आती है तो अब व्हाट हैपेंस इज के यू क्रिएट कंसिस्टेंसी. यानी जो अगली चॉइस है वो आप कॉन्ट्रडिक्टी नहीं करेंगे, जो आपने पहली चॉइस कर ली है तो अब बाकी चीज़ों को उसी के मुताबिक रखेंगे. एग्जैक्टली एज इन योर लॉटरी एग्जाम्पल्स, रैशनैलिटी रिक्वायर्स के एक बार आपने एक चीज़ चुन ली तो अब आप उससे डिवेट ना करें, डिवेट करेंगे तो नुकसान हो जाएगा. तो आपने एक नंबर रफली चुना, फिर अब आप उसको प्रिसाइज करते गए एंड यू स्टिक टू व्हाट यू हैव चोजन. अगर आप इधर उधर, यानी पहले तो मैंने गलती की थी, तो फिर ये चूंकि यू हैव नो न्यू सोर्सेज ऑफ इन्फॉर्मेशन, अगर कोई इन्फॉर्मेशन आ जाए तो फिर तो यू कैन से कि अच्छा, पिछली चॉइस गलत थी और अब मैं सही इन्फॉर्मेशन आपको किसी बीच में बतला दे के एक्चुअल रेट कोरोनरी कैपेसिटी की ये है, तो देन यू विल से कि अच्छा, पिछली सारी बातें गलत और अब मैं सही तरीके से करूंगा. तो वो तो ठीक है, मगर अगर आपकी इन्फॉर्मेशन नहीं बदल रही है तो यू शुड स्टिक टू वन डिसीजन, अदरवाइज यू विल मेक अ लॉस. तो इसी तरह से लोग जब चॉइसेस करते हैं तो दे फॉलो दिस प्रिंसिपल. तो दे आर प्रिंसिपल्स आर कंसिस्टेंट, दे आर ट्रांजिटिव. तो जब वो ट्रांजिटिविटी शो करते हैं तो लोग कहते हैं देखो, प्रूव हो गया लोगों की यूटिलिटी होती है. हालांकि एंड दिस दिस आर्ग्यूमेंट हैज बीन मेड किसी ने, जिसने स्टडी किया, उसने एक्चुअल बिहेवियर को, उसने कहा कि एक्चुअली तो लोगों के प्रेफरेंसेस ट्रांजिटिव नहीं होते मगर दे क्रिएट ट्रांजिटिविटी एज दे गो अलॉन्ग. तो इट सीम्स टू एन आउटसाइड ऑब्जर्वर कि उनके यूटिलिटी होती है, हालांकि यूटिलिटी इज मेड इन द प्रोसेस. बल्कि एक इससे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि वंस यू चूज, दो चीज़ें हैं आपको, एक मग है और एक और है. तो आपने एक मग को चूज कर लिया तो दैट क्रिएट्स प्रेफरेंस, कि जब आपके हाथ में आ गई तो आपको उससे मोहब्बत पैदा हो जाती है. आप कहते हैं कि हाँ, यही ज़्यादा अच्छा है, वो जो मैंने नहीं चुना था वही ख़राब है. तो दिस इज यानी जो इकोनॉमिस्ट कहता है वो कहता है कि प्रेफरेंस क्रिएट्स चॉइस, द रियलिटी इज द ऑपोजिट, चॉइस क्रिएट्स द प्रेफरेंस. और ये बहुत वेल नोन फिनोमेना है. जावेद गनी ने इसको, मेरा दोस्त है, उसने थीसिस में वो ये स्टडी कर रहा था कि
मुख्तलिफ फॉर्मेट्स होती हैं इन्फॉर्मेशन देने की। वो यानी वो एक डिसीजन प्रॉब्लम स्टडी कर रहा था, उसे कह रहा था कि एक हम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन ऑफ इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं कि टू हेल्प यू, एंड यू हैव टू मेक अ डिसीजन कि आप कितनी आइसक्रीम खरीदें, गर्मी कितनी है और कितने कस्टमर्स आएंगे, इन सब चीज़ों के बारे में इन्फॉर्मेशन लेके यू हैव टू मेक अ प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग डिसीजन। तो आपको ग्राफिकल फॉर्म में इन्फॉर्मेशन देते हैं, फिर आप कहते हैं यू मेक अ चॉइस, फिर आपको न्यूमेरिकल टेबल्स में देते हैं, फिर आपको वर्बल क्वालिटेटिव इन्फॉर्मेशन। तो तीन फॉर्मेट्स उसने ली और कहा कि अच्छा इस फॉर्मेट्स में से आप कौन सी फॉर्मेट पसंद करेंगे। फिर वो फॉर्मेट दिया गया, फिर उसको डिसीजंस कराए गए। उसका ऑब्जेक्ट ये था कि देखें कि कौन सी फॉर्मेट सबसे ज़्यादा एफिशिएंटली इन्फॉर्मेशन कन्वे करती है, किस फॉर्मेट में दिया जाए ताकि लोग सबसे ज़्यादा अच्छी तरह से इन्फॉर्मेशन कर सकें, इस्तेमाल कर सकें, डिसीजन मेकिंग कर सकें। तो पता चला डिसीजन मेकिंग में तो कोई फ़र्क नहीं है, सब फॉर्मेट से लोग अपना गुजारा कर लेते हैं। तो एंड में उसने पूछा, अच्छा ये बतलाएं कि आपको तो हमने न्यूमेरिकल फॉर्मेट में दिया गया था, मगर आपको अगर ग्राफिकल फॉर्मेट में देते तो शायद ज़्यादा अच्छा, आपको ज़्यादा अच्छा कर सके। तो द वेरी सरप्राइजिंग फाइंडिंग, द मेन फाइंडिंग ऑफ द थीसिस वॉज कि जो भी फॉर्मेट दी जाती थी वही उसको पसंद आती थी। वो कहता था कि दिस इज द बेस्ट फॉर्मेट, और ग्राफ से क्या पता चलता है, असल तो नंबर्स होते हैं, ओ नंबर से क्या पता चलता है, असल तो पिक्चर होती है। जिसको जो मिलता था वो उसी की तारीफ करता था कि दिस इज द बेस्ट वे ऑफ प्रेजेंटिंग इन्फॉर्मेशन। तो बेसिकली दिस इज समथिंग वेरी कॉमन टू मैन कि जब हमने अंगूर खट्टे हैं वाला प्रिंसिपल है ये। तो अगेन दिस इज एग्जैक्टली द ऑपोजिट, अगर ये बात है तो फिर हमारी सारी इकोनॉमिक थ्योरी फिर से कोलैप्स कर जाती है, क्योंकि दिस इज एग्जैक्टली ऑपोजिट ऑफ व्हाट इकोनॉमिक थ्योरी। तो बेसिकली व्हाट आई एम सेइंग इन द एंड इज के देयर आर डीप एंड फंडामेंटल एंड मेजर फ्लॉज इन द स्ट्रक्चर ऑफ वेस्टर्न नॉलेज, कुछ भी नहीं आता है इन लोगों को। तो अब हमारे सामने बहुत बड़े बड़े मौके हैं, छोटी छोटी यानी बुनियादी पैदल बातें, यानी बट आई एम टेलिंग यू टुडे इज समथिंग विच हार्वर्ड के प्रोफेसर को नहीं पता है, एंड दे आर टीचिंग द ऑपोजिट ऑफ दिस एवरी डे। तो इट्स वेरी इजी यानी, और ये क्यों, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने इनको अंधा कर दिया। सुम्म बुकमुन उम्मीन फहम ला यरजून, हकीकत को वाज़े वाज़े बिल्कुल जो क्लियर बात है, यानी क्लियर बात है। अब अगर कोई मुझसे कहे कि यू हैव अ बिलीफ एंड आई डोंट हैव अ बिलीफ, तो ये क्लियर बात है कि वो गलत कह रहा है। अब इस क्लियर बात को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और इसके बगैर नहीं, आई हैव अ बिलीफ। अब कोई कन्विंस कर दे उनको अकल के गलत आर्ग्यूमेंट से, तो इसका क्या किया जा सकता है। तो यही इशू है, आई हैव अ यूटिलिटी फंक्शन, हालांकि है नहीं।